कृपया आपकी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड के द्वारा दिए गए और आपके द्वारा घर में छुपाए गए फोटो, प्रेम पत्र, उपहार या कोई अन्य चीजें याद करके घर से बाहर निकाल दें। अन्यथा घर की सफाई करते समय यह आपके माता पिता या पत्नी को मिल सकते हैं और इस अवस्था में आपके घर में दीपावली से पहले ही पटाखे फूट सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हो सके तो हमारे चैनल मस्त मथाना को सब्सक्राइब कीजिए।